माता जी बोल रही है कि शोल्डर में भी पेन होता है, यहाँ भी पेन होता है, तो अभी ये शोल्डर पेन भी सही कर देंगे माता जी का। ये नी रेडियस अन्ना और ये रेडियस अन्ना को कुटकाएंगे। थोड़ा सा रिलैक्स। देखिए आज हम डॉक्टर दे रहे हैं, माता जी को ट्रीटमेंट दिया, उससे पूछते हैं कि कैसा लगा माता जी आपको ट्रीटमेंट के दौरान, बताइए माता जी। कितना % आराम महसूस करते हो? % में बताओ। अब तो चल के भी आ गए, एक बार फिर से चल के आओ, वहाँ से चल के आओ, चल के आओ। हाँ दिखाओ, हाँ आ जाओ, आ जाओ। हो रहा है, पेन हो रहा है? इधर वो बैक हुई नहीं ना आपकी सही से, रिलैक्स नहीं छोड़ा। ये पेन, ये कितना % रिलैक्स आपका? ये आप बता रहे थे। अब हो रहा है? नहीं हो रहा? हल्का तो होगा ना, पहले से रिलैक्स है ना। कितना %? 70%, 80%? बता नहीं पा रहे, देखो गर्दन रिलैक्स है और ये पेन हो रहा है नीचे। बैठो, बैठ के देखो, अब देखो बैठ के, हो रहा है? हो रहा है? बताओ। हल्का महसूस हो रहा है। पहले से कैसा लग रहा है? पहले से कितना % सही लग रहा है? चलो ठीक है जी। अभी हम देखो कायरोप्रैक्टर करते हैं यहाँ योगग्राम के अंदर, और आप भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। और हम ये वीडियो यूट्यूब पे डाल देंगे, और यूट्यूब पे डालने के बाद आप सभी इसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर भी मिल जाएंगे, और आप सभी को हमने ये अभी बोला है कि सभी को, जितने भी लोग हैं यहाँ, सभी को ट्रीटमेंट देंगे। लेकिन आप आओ योगग्राम के अंदर, और योगग्राम के अंदर ट्रीटमेंट करें। ठीक है, धन्यवाद।